डोनाल्ड ट्रंप को मिला उनकी लाइफ का सबसे सेवेज रिप्लाई, और देने वाली कोई और नहीं है, इटली की पीएम जॉर्जिया मेलोनी है। एक्चुअली ट्रंप ने एक पोस्ट शेयर किया जिसमें उन्होंने कहा कि मेलोनी बार बार उनसे फ़ोटो खिंचवाने के लिए कह रही है ताकि उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ सके। तो ट्रंप ने जवाब दिया, नो थैंक्स। उनके इस पोस्ट पर मेलोनी ने चुप रहने की बजाय ज़बरदस्त अटैक किया और उन्होंने कहा कि ट्रंप, आपकी ये बातें सेंसलेस है। मेरी पॉपुलैरिटी आपके ऊपर नहीं बल्कि इटली के लोगों के ऊपर डिपेंड करती है। और जो बात उन्होंने लास्ट में बोली ना, उसने सारा इंटरनेट हिला दिया। उन्होंने ये कहा कि मुझ पर ध्यान देने की जगह आप अपने आप पे ध्यान दो।